लीजिए, पानी को क्या बोलते हैं? जल। घर को गृह। बादल मेघ। बारिश वर्षा। आंख नयन। नाव नौका। चांद चंदा। पेड़ वृक्ष। पक्षी पंछी। आज हम सॉल्व करेंगे इसको, समान अर्थ वाले शब्दों को मिलाओ, मतलब कि समान अर्थ। ओके, कुछ शब्द का एक से अधिक नाम होते हैं, जिसको कि हम इंग्लिश में बोलते हैं सिनोनिम और हिंदी में बोलते हैं समानार्थी और पर्यायवाची शब्द। तो यहाँ पे देखिए, पाँव, पाँव मतलब तो हैं, तो पाँव का क्या होगा? जैसे कि मैंने बोला, पैर होगा। पेड़, पेड़ मतलब बड़े बड़े जो होते हैं ट्रीज, उसको बोलते हैं हम पेड़। उसको हम और भी क्या बोल सकते हैं? वृक्ष। चांद चंदा। आँख नयन। घर गृह। तो क्या हुआ? पांव, पैर, पेड़, वृक्ष, चांद चंदा, आँख नयन, घर गृह। यहाँ पे और भी है, समानार्थी शब्द छांट कर सही स्थान पर लिखो। तो यहाँ पे क्या क्या लिखा है? पुस्तक, वर्षा, आसमान, पानी, दंत, धरती। तो नीचे क्या लिखा है? जल। जल के समानार्थी शब्द क्या है? पानी। बारिश, बारिश के समानार्थी शब्द क्या है? वर्षा। दांत, दांत के समानार्थी शब्द है दंत। किताब, किताब के समानार्थी शब्द है पुस्तक। आकाश, आकाश के समानार्थी शब्द है आसमान। जमीन के समानार्थी शब्द है धरती। ठीक है, तो जल, पानी, बारिश, वर्षा, दांत, दंत, किताब, पुस्तक, आकाश, आसमान, जमीन, धरती। तो नीचे देखिए, चित्रों को सही समानार्थी शब्दों से मिलाओ। ये क्या है? ये एक बागीचा है। तो इसका समानार्थी शब्द इस तरफ का क्या है? बाग है, उपवन है। ठीक है, तो ये क्या हो सकता है इसका समानार्थी शब्द? ये है बादल। यस, बादल मेघ। तो इसको हम बादल मेघ। ये क्या है? माँ, माता। ये बंदर, बानर। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।